जीनस चैलेंजर 1100 ऑन करते हैं। देखिए इसको, देखिए हमिंग साउंड आ रहा है, आउटपुट आ रहा है देखिए कितना 200 से नीचे आ रहा है। एम्पेयर देख लीजिए कितना ले रहा है, एम्पेयर 20 एम्पेयर से ज़्यादा ले रहा है, क्योंकि बिना लोड में एम्पेयर लेना नहीं चाहिए था। सबसे पहले हम लोग काम करते हैं, इसका जो ड्राइवर ऐसी लगा हुआ है इस कार्ड को खोल लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। देखिए क्योंकि मॉसफेट वगैरह मेरे हिसाब से सही है, इसका ड्राइवर जो कार्ड है ये ख़राब हो चुका है। इसी ओपन कर लेते हैं, थोड़ा फ्लक्स यूज़ करेंगे इसमें, ठीक है। देखिए उठ चुका है इसी, तो हम लोग इसमें आईसी लगा लेते हैं नया, ठीक है। तो आईसी इस तरफ ही लगाना है इसका। सोल्डरिंग हो चुका है पूरा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपका बैकअप अभी सही है।